हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। सो रिसेंटली वॉयजर ने म्यूजिक ऑफ स्पेस सुना है। देयर इज सम हम ही हैज बीन लिसनिंग टू। सो ये क्या है, हम करके एक साउंड आ रहा है एंड फ्रॉम वेयर इट इज कमिंग वी विल बी टॉकिंग अबाउट दैट। सो दिस इज वन ऑफ द फारदेस्ट स्पेस क्राफ्ट। ये वॉयजर है। ये वॉयजर बहुत दूर तक स्पेस में चला गया है। दैट इज स्टार्टेड लिसनिंग फ्रॉम द डीप स्पेस, डीप यूनिवर्स से ये एक साउंड डिटेक्ट कर रहा है, जो हम करके एक साउंड आ रहा है। फ्रॉम वेयर दिस इज कमिंग एंड दैट इज बियॉन्ड अवर सोलर सिस्टम। इनिशियली वहां पे कुछ कंफ्यूजन था। इनिशियली रिसर्चर्स थॉट कि शायद ये जो साउंड है ये सन की वजह से आ रहा है, बट एक्चुअली उसके बाद में जब रिसर्च करा गया तो पता चला कि ये जो साउंड है इट इज नॉट कमिंग फ्रॉम द सन, लेकिन कहीं दूर बहुत स्पेस में कहीं पे कोई जो मॉलिक्यूल्स हैं दे आर कोलाइडिंग विद ईच अदर, और उनके कॉलिजन का जो म्यूजिक है वो ही हमको मिल रहा है। नव इसके बारे में बात करेंगे। मेरा नाम संतोष है। अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टा या टेलीग्राम पे little_simple_बुद्धा पे जुड़ सकते हैं। अगर आपको यूपीएससी से रिलेटेड कोई क्वेरी है, अगर आप मुझसे कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं रिलेटेड टू प्रिपरेशंस ओनली, देन यू कैन ड्रॉप मी अ टेक्स्ट हियर। वीडियो का पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम से मिल जाएगा, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सो अर्थ से 14 बिलियन माइल्स 40 साल पहले, आज से 40 साल पहले नासा ने वॉयजर 1 जो है वो लॉन्च करा था। ये वॉयजर 1 आज अर्थ से 14 बिलियन माइल्स दूर पहुंच चुका है और वहां पहुंच के ये कोई बैकग्राउंड म्यूजिक सुन रहा है। इंटरस्टेलर स्पेस से इसको किसी तरह का म्यूजिक का आवाज आ रहा है। नाउ ये जो कांस्टेंट ब्रबल है, ये मतलब ये जो स्पेसक्राफ्ट ने जो डिटेक्ट करा है, ये चार्ज्ड गैस में से आवाज आ रही है इसको, और वो जो चार्ज्ड गैस होती है उसको हम बोलते हैं प्लाज्मा। प्लाज्मा क्या होता है, हमारा फोर्थ स्टेज ऑफ मैटर भी होता है। जैसे लिक्विड, सॉलिड एंड गैस होता है, वैसे प्लाज्मा इज द फोर्थ स्टेज। नाउ इस फोर्थ स्टेज ऑफ मैटर से एक कॉन्स्टेंटली आवाज आ रही है। दिस साउंड इज क्रिएटेड बाय दिस प्लाज्मा। ये पूरे इंटरस्टेलर मीडियम से। इंटरस्टेलर मीडियम कैसा है, इंटरस्टेलर मीडियम बताओ ना, तो आपने सूप पिया है, सूप को इमेजिन करो, तो उसके अंदर क्या है, सूप पूरा का पूरा जो लिक्विड होता है वो है हमारा ये गैशियस पार्टिकल्स, सूप ऑफ रेडिएशन से यहाँ पे खूब डिफरेंट तरह के रेडिएशन आ रहे हैं, डिफरेंट गैलेक्सी से, स्टार से। गैशियस पार्टिकल्स हैं और डस्ट है, ये सारी फिल होकर रखी है गैस के बीच में। नाउ इन सारे मटेरियल, रेडिएशन, गैशियस पार्टिकल एंड डस्ट से निकल के ये जो रिपल ऑफ प्लाज्मा है, धीरे धीरे से साउंड आ रहा है, ये साउंड आ रहा है। नाउ ये हमिंग जो है ये हम नहीं सुन सकते। अगर हम कान लगा के सुनेंगे तो हमारे लिए पॉसिबल नहीं है, लेकिन वॉयजर 2 के अंदर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो इस वाइब्रेशन को डिटेक्ट कर सकता है। नाउ अगर आपको लग रहा है कि ऐसे हम करके आवाज आ रही होगी, दैट इज रॉन्ग। वहां पे मीडिया साउंड हमको जो है वो वाइब्रेशंस में मिलता है, लाइक ऐसे वेव्स में मिलेगा, रेदर देन कि मैं बोल रही हूँ जिस तरीके से आप सुन रहे हो उस तरीके से सुनाई नहीं देता। इट्स पिक्ड इन द वाइब्रेशंस में पिक होता है। ये जो वाइब्रेशन में पिक हुआ है ना, अगर आप इसको एम्पलीफाई करके कन्वर्ट करके सुनेंगे तो आपको ये ऐसा लगेगा कोई सिंगल नोट जैसे टिंग करके चलता जाएगा, और ये चेंज नहीं होगा, कॉन्स्टेंटली वो टिंग करके चलता जाएगा। बहुत ही स्लाइट चेंज होगा जो ऑब्जर्व भी नहीं होगा, बाकी एकदम ऐसा स्टेडी नोट जैसा कंटिन्यूसली ये प्ले हो रहा है। नाउ ये जो वाइब्रेशंस हैं, वॉयजर 1 क्या है कि इनको देखता हुआ, इनको सुनता हुआ आगे की तरफ बढ़ता जा रहा है, सो दैट ही कैन लर्न कि ज़्यादा से ज़्यादा इंटरस्टेलर स्पेस के बारे में सुन सके। एंड ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट थिंग कि ये जो वाइब्रेशन, जैसे ऐसे मानो कि ये जो वॉयजर है ये जैसे जैसे स्पेस में आगे बढ़ेगा, इस हम साउंड में कैसा चेंज आ रहा है, किस तरह के वाइब्रेशंस, कभी कम पिक कर रहा है, कभी ज़्यादा पिक कर रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि कहीं पे कुछ बदल रहा है। तो ये जो बदल रहा है, दिस कैन बी कि जो ये रेडिएशन, जो हम ये सूप की बात कर रहे थे ना, इंटरस्टेलर मीडियम, ये इंटरस्टेलर मीडियम किससे बना है, डस्ट पार्टिकल एंड रेडिएशन से। तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं ये जो इंटरस्टेलर स्पेस है इसमें चेंजेस आ रहे हैं। मतलब क्या हुआ, चेंजेस कैसे आएंगे, अगर इसके चेंज इन रेडिएशन एंड चेंज इन गैस पार्टिकल होता है तभी चेंज आएंगे। तो एक जगह से दूसरी जगह पे अगर इसको हम साउंड के अंदर चेंजेस दिखाई देते हैं, इसका तात्पर्य ये हुआ कि इंटरस्टेलर स्पेस में जिससे ये मतलब मिक्सचर ऑफ गैस एंड रेडिएशन से बना हुआ है, मतलब वो भी एक जगह से दूसरी जगह पे वेरी कर रहे हैं। साफ शब्दों में बोलूँ तो डेंसिटी वेरी कर रहा है, कहीं ना कहीं मटेरियल कहीं ज़्यादा है कहीं कम है, तो इसकी वजह से रेडिएशन भी हमको डिफर सुनाई दे रहा है। तो इस तरीके से ये जो वॉयजर है ये हमारा आगे की तरफ निकल रहा है। वॉयजर 1 आज तक इतना दूर कोई भी स्पेसक्राफ्ट नहीं गया है। 40 साल पहले इसको लॉन्च करा गया था, तब से ये चल ही रहा है। तो इस तरह के 2 ओनली ह्यूमन मेड ऑब्जेक्ट भेजे गए हैं जिन्होंने अभी इंटरस्टेलर स्पेस को क्रॉस करा है।
तो इसका दूसरा काउंटर पार्ट है वो है वॉयेजर 2, जिसको अभी 2018 के अंदर लॉन्च करा गया है, तो इसको भी बहुत टाइम लगेगा वहां तक पहुंचने में। ये ट्विन वॉयेजर 1977 के अंदर इसको डाला गया था, ताकि ये जुपिटर एंड सैटर्न के चारों तरफ, एक 5 साल का मिशन था, ताकि जुपिटर एंड सैटर्न के चारों तरफ घूमेंगे और पता करेंगे कि वो किस तरह के प्लैनेट्स हैं। दैट आई एम टॉकिंग अबाउट 1977। ये जो स्पेस क्राफ्ट है इसने बहुत सारी चीजें बताई एस्ट्रोनॉमर्स को, क्योंकि जब ये सैटर्न एंड जुपिटर के पास गया देन इट गेव द डिटेल्स अबाउट द सैटर्न्स रिंग, और ये भी बताया कि जुपिटर के जो मून आयो है वो कितने वोल्केनिकली एक्टिव हैं। इसके बाद वॉयेजर 2 यूरेनस और नेपच्यून के पास भी गया, और वॉयेजर 1 जो है इसने अपनी क्या करा कि इसने अपनी जो कंटिन्यू जर्नी है वो आगे की तरफ रखता गया। नाउ ये टू ट्रूली रीच इंटरस्टेलर स्पेस, दोनों वॉयेजर को एक बैरियर क्रॉस करना था। जैसे अगर मैं सिंपल बताऊं, हम अपने घर के चारों तरफ एक बाउंड्री वॉल लगाते हैं ना, वैसे हमारे सोलर सिस्टम के चारों तरफ एक बाउंड्री है। तो वो बाउंड्री क्या करती है, जैसे हमारे घर की बाउंड्री क्या हमको प्रोटेक्ट करती है कि कोई भी बाहर का मेंबर उससे सीधा नहीं आएगा, गेट से आएगा, राइट। तो हमने क्या करा कि सोलर सिस्टम के अंदर भी एक ऐसा ही बाउंड्री है जिसको हम बोलते हैं हेलियोपोज एक ऐसा सिस्टम है जो हमारे सोलर सिस्टम को इंटरस्टेलर जो विंड आ रही है, जिस तरीके से हमारी क्या सोलर स्ट्रीम्स होती है, सोलर विंड होती है, सिमिलरली इंटरस्टेलर विंड भी होती है। वो इंटरस्टेलर विंड क्या है, सोलर सिस्टम में अगर एंटर करेगी तो वो प्लेनेट को, हमारी जो इवन अर्थ तक अगर पहुंचती है तो अर्थ की लाइफ को हार्म करेगी। तो सोलर विंड उस इंटरस्टेलर विंड से लड़ाई करती है, एक जगह होती है जहां पे वो टक्कर करती है। तो उसको पहले ऐसे देखो कि ये सोलर सिस्टम है, सोलर, यहाँ से ये सोलर विंड आ रही है, ये सारी सोलर विंड यहाँ से ये इंटरस्टेलर मैग्नेटिक फील्ड या इंटरस्टेलर विंड आ रही है, इसके खिलाफ एक आयन बनाती है। ऐसे मानो कि जैसे सन है वो जोर से एकदम ऐसे फूंक के इस विंड को रोकने की कोशिश कर रहा है, और जब ये बार बार ऐसे स्पिट करता है तो ये सोलर विंड छोड़ता है। तो ये हमारी सोलर विंड इज फाइटिंग विद द इंटरस्टेलर विंड, तो यहाँ पे एक बैरियर क्रिएट हो जाता है। इस बैरियर को हम बोलते हैं हेलियोपोज। वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड। ये हेलियोपोज हमारे सोलर सिस्टम को बाहर से, इंटरस्टेलर स्पेस से, दूर स्पेस से जो वेव्स या जो मैग्नेटिक फील्ड आता है, क्योंकि ये तो सबका है, चाहे दूसरी गैलेक्सी हो, स्टार हो, अगर कोई दूसरा अगर सोलर सिस्टम भी होगा तो उसमें भी अगर इस तरह का कोई सोलर सिस्टम है तो वहां से भी विंड आएगी। एवरीथिंग इज एक्चुअली इमिटिंग समथिंग और अदर थिंग, राइट। तो चाहे मैग्नेटिक फील्ड हो, चाहे वो विंड हो, इट इज कमिंग टूवर्ड्स। सो यू कैन सी कि ये जो इंटरस्टेलर से जितनी भी विंड एंड मैग्नेटिक फील्ड आता है, इसको ये सोलर की विंड यहाँ पे ब्लॉक कर देती है। ये बोलती है सॉरी ब्रो, दिस इज माई ज्यूरिडिक्शन, यू कैन नॉट एंटर इन हियर, मैं तुमसे लड़ाई करूंगा। तो ये सोलर विंड हमारी लड़ाई करके उसको आने नहीं देती है। सो यहाँ पे एक टर्मिनल शॉक होता है। तो ये वॉयेजर जो है, जब ये सोलर सिस्टम से निकल के बाहर की तरफ जाएगा, तो यहाँ पे यू कैन सी, यहाँ पे V1 V2 लिखा हुआ दिख रहा होगा, ये वॉयेजर 1 एंड वॉयेजर 2 है। ये वॉयेजर 1 एंड वॉयेजर 2 जब सोलर सिस्टम से निकलेंगे तो इनको हेलियोपोज को क्रॉस करके इंटरस्टेलर में जाना होगा। नाउ इस हेलियोपोज के जस्ट आगे हमारा ऊट क्लाउड है, OORT, ऊट क्लाउड। ऊट क्लाउड क्या है, यहाँ पे बिल्कुल एक पूरा एक कॉमेट, छोटे कॉमेट्स हैं बहुत सारे। हमारे जो अर्थ में कॉमेट्स आते हैं, अर्थ में नहीं बोल रही हूँ, सोलर सिस्टम पे जो कॉमेट्स आते हैं वो जनरली ऊट क्लाउड से आते हैं। तो ये क्या, रेमिनेंट ऑफ इवोल्यूशन ऑफ सोलर सिस्टम है। तो वहां से ऊट क्लाउड को क्रॉस करके फिर इंटरस्टेलर के अंदर जाना होगा। तो ऐसे समझो कि पूरी एक वॉल है, देयर इज लाइक कंप्लीट वॉल जो हमारे पूरे सोलर सिस्टम को प्रोटेक्ट करी हुई है। तो ये जो हेलियोपोज में क्या होता है कि सोलर विंड एनकाउंटर करती है बाहर की इंटरस्टेलर स्पेस विंड से, और ये उसको धक्का देके बोलती है कि तुम इसमें एंटर नहीं होगे। तो सन का इन्फ्लुएंस कभी कभी हेलियोपोज से थोड़ा सा बाहर भी चला जाता है, क्योंकि सन इट स्पिट्स बिलियंस ऑफ टन्स ऑफ चार्ज्ड पार्टिकल, इस तरीके से ये स्पिट करता है ये। तो ये जब स्पिट करता है चार्ज्ड पार्टिकल तो उसमें सोलर फ्लेयर्स बनती हैं। ये दीज इरप्शंस, तो इनिशियली लगा था कि ये जो सन के स्पिट से ये जो सोलर फ्लेयर्स बन रही हैं ये भी चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं। इन चार्ज्ड पार्टिकल के कॉलिजन की वजह से जो हम सुनाई दे रहा है वो हम सुनाई दे रहा होगा। लेकिन फिर हमने देखा कि ऐसा नहीं है, वो हम जो है वो दूसरे अगर इंस्ट्रूमेंट से भी डिटेक्ट करें तो उसका डिफरेंट वाइब्रेशंस है। वो एक दीज इरप्शंस आर कॉजिंग ए वायलेंट डिस्टर्बेंस इन द इंटरस्टेलर गैसेस। तो वो वॉयेजर 1 ने डिटेक्ट करा शॉक वेव से पहले। तो उससे पहले कि बिफोर इट गो फर्दर इनटू द हेलियोपोज, वॉयेजर 1 गोज लेस
सन का जो एनर्जी है वो धीरे धीरे कम होता गया इनटू द इंटरस्टेलर मीडियम। और वो अकॉर्डिंग टू नासा ने क्या बताया कि एक पॉइंट ऐसा आ गया जब वॉयेजर 1 इतना दूर चला गया सोलर सिस्टम पे कि सोलर पार्टिकल का कोई इम्पैक्ट ही नहीं हो रहा था उस पे, और तब भी उसको वो जो हम है वो सुनाई दे रही थी। तो उसने बोला कि यार ये सोलर सिस्टम से तो नहीं आ रही है, इट इज कमिंग फ्रॉम समवेयर फ्रॉम द डीप स्पेस। तो दिस वन प्रोब गेट्स देयर, इट विल सेंस द स्टीरिंग्स ऑफ द सोलर डीपर इनटू द कॉस्मोस। अभी बहुत अंदर तक ले जस्ट से कि 40 साल से तो बेचारा चल ही रहा है, एंड वी जस्ट होप कि अगर एस्ट्रॉइड या कोई दूसरा पार्टिकल अगर इसे नहीं टकराता है, इफ देयर इज नो हार्म इनटू दैट, तो इट माइट गो डीपर इनटू द स्पेस वेयर नथिंग हैज एवर गॉन इनटू फ्रॉम आवर अर्थ। सो लेट्स जस्ट सी कि हाउ डीप इट कैन गो। और जहां तक रही बात हमिंग की, तो ये हमिंग की ये जो इंटरस्टेलर मीडियम है ना, ये एकदम क्वाइट एंड जेंटल रेन की तरह है। मतलब धीरे धीरे जैसे ड्रिजलिंग नहीं होती है वैसे धीरे धीरे है। तो उस धीरे धीरे ड्रिजलिंग रेन में से ऐसे कांस्टेंट वाइब्रेशन हम इसको वॉयेजर को सुनने को मिल रहा है। तो साइंटिस्ट ने बाद में ये भी बोला कि अगर ये कांस्टेंट वाइब्रेशन अगर सोलर से आता तो सोलर आउटब्रस्ट होते हैं। सोलर आउटब्रस्ट ऐसे समझो कि आपकी ड्रिजलिंग हो रही है, सडनली तेज बारिश हो गई, बिजली कड़की, मतलब सडनली एकदम अचानक से बहुत तेज आवाज आई, बिजली कड़की, फिर वापस से धीरे धीरे बारिश शुरू हो गई। तो इंटरस्टेलर मीडियम में ऐसा नहीं दिखता, वो अपना धीरे धीरे ड्रिजलिंग चलता रहेगा चलता रहेगा चलता रहेगा। देयर इज नो थंडर स्टॉर्म्स हियर। सो ये फिर यहाँ से इन्होंने डिफरेंशिएट करा कि भाई ये जो हम सुनाई दे रहा है ना, ये इंटरस्टेलर मीडियम का है, ये सोलर का नहीं है, तो इस प्रोबेबिलिटी को हटाओ। तो अभी इट विल ऑल्सो हेल्प इन अंडरस्टैंडिंग कि किस तरीके से जो स्पेस जो हाउ डेंस द स्पेस इज बिटवीन द स्टार्स, कितना है, डेंसिटी कैसे चेंज हो रही है। जैसे मैंने आपको बताया कि रेडिएशन इन गैस पार्टिकल, क्या उनका मास हर जगह सेम है, क्या डेंसिटी चेंज हो रही है। तो इट विल ऑल्सो रिवील अ लॉट अबाउट द स्टेलर नर्सरीज ऑल्सो, क्योंकि स्टार जो है वो हाई डेंसिटी स्टेलर क्लाउड से फॉर्म होते हैं। तो इसको स्टेलर नर्सरी क्यों बोला है, क्योंकि स्टेलर नर्सरी मतलब यहाँ से स्टार्स फॉर्म होंगे। स्टार्स के साथ में जैसे हमारा सन भी क्या एक स्मॉल स्टार है, तो वहां से उसके बाद में पूरा सोलर सिस्टम भी डेवलप हुआ। तो इसलिए नर्सरी बोला है कि अभी छोटा है, बच्चा है, अभी वो धीरे धीरे बड़ा हो रहा है। तो स्टार जो है वो हाई डेंसिटी इंटरस्टेलर क्लाउड से फॉर्म होते हैं। तो दिस वॉज इट अबाउट कि वॉयेजर ने किस तरीके से एक हम साउंड सुना है, कहाँ से आया है, कितना डीप स्पेस में इट हैज रीच्ड एंड व्हाट इज द इम्प्लीकेशन इट माइट हैव। सो दिस वाज इट। अपना ध्यान रखिए, डबल मास्क पहनिए, अपना वैक्सीन ले लीजिए। वैक्सीन लेने के बाद भी ढिलाई मत बरतिए, स्टिल देयर आर रिस्क। तो जब तक सरकार नहीं बोल देती है आपको कि नाउ यू आर सेफ, प्लीज डोंट कंसिडर योर सेल्फ सेफ। अपना सेल्फ डॉक्टर मत बनिए जब तक आपको खुद को सब कुछ नहीं पता है। आई हैव सीन मेनी पीपल जिन्होंने खुद का अपना इलाज करते करते खुद को ज़्यादा नुकसान कर लिया है। तो इफ़ यू डोंट नो समथिंग, कंसल्ट समबडी। आप अपना ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए। जय हिंद।